स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन बेल का आइकन आता है उसको क्लिक करें। उससे क्या होगा कि मैं जब भी यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।